यार फरारो रोशर तो आप जानते ही हो काफी एक्सपेंसिव चॉकलेट है, बट मार्केट में आ चुकी है इनकी रफेलो। एंड इसका तो भाई मुझे आज ही पता लगा। लास्ट ईयर अक्टूबर में ये इंडिया में लॉन्च हुई। इंस्पायर में इसकी प्रमोशन चल रही थी एंड इनकी मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव ने इसे बड़े अच्छे से इसे प्रेजेंट किया एंड हमें इसके कुछ फ्री सैंपल्स भी दिए एंड कहीं कुछ फ्री मिल रहा है मेरी वाइफ उसमें पीछे रह जाए। ऐसा हो नहीं सकता। हाँ भैया ऐसा हो नहीं सकता। चलिए फटाफट करते हैं टेस्ट और बताते हैं कैसी है। वाह उसकी बाइट लेते ही मजा आया। एक हल्का और बेहतरीन कोकोनट का फ्लेवर, अंदर से क्रंच एंड अंदर से व्हाइट चॉकलेट एंड आलमंड्स। इसके फ्लेवर को मानो सातवें आसमान में ले जा रहे हैं। मेरे बेटे मिहिर ने भी इसे बड़ा वाला थम्स अप दिया। थोड़ी एक्सपेंसिव जरूर है मगर भाई पूरा पैसा वसूल। तो रफेलो आपको जरूर रिकमेंड करूंगा एंड एक बड़ा वाला थैंक्स इनकी एग्जीक्यूटिव को जिन्होंने हमें रफेलो टेस्ट कराई।